हाय फ्रेंड्स, दिस इज टॉफी खान एंड यू आर वाचिंग PVF लाइफस्टाइल। सो गाइस, काफ़ी वक्त हो गया कोई वीडियो नहीं आया, काफ़ी टाइम से कोई व्लॉग नहीं आया, तो मैंने सोचा कि एक ऐसा वीडियो लेके आते जिसमें आपको मैं एक विला के बारे में बताने वाला हूँ। तो घर पे रह के आप बोर हो चुके रहेंगे, लॉकडाउन में किसी को कहीं घूमने नहीं मिला होगा, तो लॉकडाउन के बाद हम एक ऐसा टॉपिक लेके आए, विला, जहाँ पे आप जाके एंजॉय कर सकते हैं। वहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें देखने मिलेंगी। तो वो जो विला एक विलेज की तरह है, वहाँ का जो माहौल रहता है ना, वो बहुत अलग ही रहता है। वहाँ पे आप जाके फ्रेंड लोग के साथ या फैमिली के साथ, दोनों के साथ एंजॉय कर सकते हैं। सो गाइस, चल के देखते हैं कि वहाँ पे क्या क्या अवेलेबल है। उसके बाद हम देखेंगे कि उसका क्या प्राइस होगा, कितने लोग जा सकते हैं, कितने लोग का ग्रुप जा सकता है वहाँ पे, वहाँ का रूम कैसा है, वहाँ का माहौल कैसा है, वहाँ का नेचर, वो सब चीज़ें हम देखने के बाद मैं आपको प्राइस बताता हूँ। तो आइए चल के देखते, लेट्स बिगिन। सो गाइस, जैसे मैं आप लोगों को बता रहा था दी आविस विलेज के बारे में, तो दी आविस विलेज ये करजत में है। तो आपको मैं इधर का नाइट व्यू बताता हूँ कि इधर का नाइट व्यू कैसा है। और मेरे पीछे देख सकते हैं आप लोग, ये स्विमिंग पूल है। तो ये स्विमिंग पूल के पास ना एक रेन डांस है, तो वहाँ पे हम खुद के सॉन्ग प्ले करके वहाँ पे डांस कर सकते हैं। और आप मेरे बैकग्राउंड में ये साउंड भी सुन रहे रहेंगे, थोड़ा ध्यान से सुनना। तो देख रहे हैं यहाँ पे लाइक गांव वाली फीलिंग आ रही है, ऐसा लग रहा है कि कोई गांव में आ गए हैं, विलेज। सो गाइस, आप लोगों ने देख लिया कि आविस विलेज का ये नाइट व्यू था। तो नाइट व्यू काफ़ी अच्छा लगा मेरे को। तो अभी आगे क्या होने वाला है, कैसा कैसा जो भी रहेगा, मैं आपको आगे इस वीडियो में बताता रहूँगा। तो बाकी का भी हम मॉर्निंग में शूट करेंगे।
सो गाइज आप लोगों ने देखा दी एविस विलेज। ये एक विला है जो करजत में अवेलेबल है। मैं इसका फ़ोन नंबर और एड्रेस डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, तो आप लोग वहाँ पे जाके देख सकते हो। सो गाइज अब बात कर लेते हैं प्राइसिंग की। तो पर पर्सन 1600 है, जिसमें आपको मॉर्निंग ब्रेकफास्ट, लंच, स्नैक और डिनर ऑल इंक्लूडेड है। 1600 में ये सब इंक्लूडेड है और अनलिमिटेड है, बुफे सिस्टम रहेगा वहाँ पे, अनलिमिटेड फूड है। और वहाँ पे स्विमिंग पूल विथ रेन डांस है, और वहाँ पे ब्लूटूथ स्पीकर्स है जिसमें आप खुद के सॉन्ग्स प्ले करके एंजॉय कर सकते हैं। और वहाँ पे ऐसी बहुत सारी एक्टिविटीज़ है जिसको आप एंजॉय कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात, वहाँ पे आपको कैंपिंग करने मिलेगा और उसका प्राइस जो है 1000 रुपीज़ में ऑल इंक्लूडेड है। उसके साथ आपको कॉमन वॉशरूम भी मिलेगा। और नाइट में वहाँ पे बॉनफायर लगता है जिसको आप एंजॉय कर सकते हो अपने फैमिली और फ्रेंड्स लोग के साथ। सो गाइज ये जो दी एविस विलेज है करजत में, वो फ़ोटो शूट के लिए और एंजॉय करने के लिए काफ़ी अच्छी प्लेस है। तो एक बार आप ज़रूर जाएँ, क्योंकि मैं वहाँ पे खुद जाके आया, मुझे काफ़ी अच्छा लगा और मेरा जो वहाँ का एक्सपीरियंस रहा वो काफ़ी अच्छा था। वहाँ पे फूड्स वगैरह जो भी थे, सब हर एक चीज़ वहाँ की अच्छी थी। वेज नॉन वेज दोनों फूड अवेलेबल है। तो जो वेजिटेरियन है और नॉन वेजिटेरियन, आप दोनों वहाँ पे जा सकते हो। और वहाँ पे सबसे अच्छी बात ये है, वहाँ के रूम्स काफ़ी बड़े हैं और वहाँ के जो स्टाफ्स है वो बहुत फ्रेंडली है। तो मेरे एक्सपीरियंस से आपको वहाँ पे एक बार जाना चाहिए, क्योंकि लॉकडाउन में आपको घर पे बहुत बोर हो गया रहेगा, तो आप वहाँ पे जाके विज़िट करेंगे तो आपको बहुत रिलैक्स फील होगा। तो आपको जाना ही चाहिए, एक बार आप विज़िट करके देख लीजिए। बिकॉज 1600 में इतना सारा एक्सपीरियंस देखने नहीं मिलता, एंजॉय करने नहीं मिलता है। तो आप एक बार विज़िट करके वहाँ पे देख लीजिए। सो गाइज़ आज के वीडियो में बस इतना ही। मैं ऐसी और भी वीडियो लाते रहूँगा, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें। और आपको कुछ क्यूरीज है, कुछ पूछना है, तो आप कमेंट कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।